वो दिन भी कितने अच्छे थे जब घड़ी एक के पास होती थी और समय सबके पास होता था। लेकिन आज घड़ी सबके पास है लेकिन समय किसी के पास नहीं है। जीवन में पराया कोई नहीं होता, लेकिन जहाँ भरोसा टूट जाता है वहाँ अपने भी पराये लगने लगते हैं। जैसे शरीर से जब सांसें निकल जाती है तो शरीर पराया हो जाता है। इसलिए जब तक जीवन है प्यार से रहो, सबसे प्रेम भाव से रहो। सबको समझना चाहिए कि हर एक जीव में परमात्मा का वास होता है ना।